हेलो फ्रेंड्स, ये मेरे पास एक यामाहा का पियानो आया है। ये प्रोफेशनल इंस्ट्रूमेंट है ये। तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये ऑन नहीं हो रहा है। इसका ये ऑन ऑफ का कि इसको दबा के रखो तो ये जो डिस्प्ले है इसकी एलसीडी में जो रेड लाइट लगी है वो जल रही है, लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा और इसको छोड़ते ही ये ऑफ हो रहा है। ये देखो, ये 12 वोल्ट का अडाप्टर मैंने लगा रखा है इसमें। ये तो इसको जैसे ही ऑन करते हैं, ये इसकी रेड कलर की जो डिस्प्ले की लाइट है वो आती है, लेकिन ऑन नहीं होता ये। और ये छोड़ते ही ये बंद हो जाता है। इसमें सिस्टम ऐसा होता है कि इसको एक बार प्रेस करो तो ये ऑन हो जाता है। तो इसको खोलता हूँ मैं और देखते हैं क्या फ़ॉल्ट है। तो इसको मैंने खोला तो ये काफ़ी बड़ा साइज़ है इसका। तो ये मैं आपको इसमें चेक कराता हूँ कि मैंने क्या इसमें फ़ॉल्ट अभी तक फाउंड किया। ये 12 वोल्ट के अडाप्टर से चलेगा और इसमें सेल डालते हैं। ये 9 वोल्ट के सेल की आउटपुट आती है वोल्टेज और अडाप्टर से 12 वोल्ट। तो इसमें एक ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, ये स्विचिंग ट्रांजिस्टर है। तो ये मैं दिखाता हूँ आपको नज़दीक से। ये वाला स्विचिंग ट्रांजिस्टर है। यहाँ पे एक पिन पे 12 वोल्ट रहती है, ये देखिए मीटर पे। और जब हम इसको ऑन करते हैं यहाँ से नीचे जो की है, तो जो सेंटर वाली इसकी पिन है कलेक्टर, ये ट्रांजिस्टर है, सेंटर में कलेक्टर है। तो कलेक्टर से इसकी 12 वोल्ट आउट निकलेगी। फिर ये 7805 रेगुलेटर लगा है, यहाँ पे 5 वोल्ट आएगी। ये 12 वोल्ट ये साउंड आउटपुट का आईसी एम्पलीफायर का, इसका नंबर है BA5417। तो यहाँ ये 12 वोल्ट जाएगी और ये इसी के सेंटर की पिन से जाएगी। इसी के सेंटर के पिन से इसमें वोल्टेज आएगी 7805। ये रेगुलेटर पे ये इसका मदरबोर्ड है, यहाँ पे जाएगी। तो इसमें क्या, इसमें एक ये रेगुलेटर लगा हुआ है, ये वाला। यहाँ पे वोल्टेज कम आ रही है, ये 1 पॉइंट कुछ वोल्टेज दिखा रहा है, समथिंग 1 वोल्ट के करीब दिखा रहा है। ये मैं भी आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये तो इसको ये अभी इस पे मीटर रख देता हूँ। ये वाला मीटर रख दिया मैंने यहाँ पे ताकि नज़र आए। फोकस कुछ आउट हो रहा है। तो इसको जब यहाँ से प्रेस करूँगा मैं की, तो ये इसका आउटपुट है ये वाले पे। ये देखिए, ये यहाँ पे 1 वोल्ट आ रहा है। तो ये जो रेगुलेटर है ये वाला, ये यहाँ पे 1 वोल्ट आ रहा है। ये देखिए, ये जो रेगुलेटर है, ये जब मैंने इसको चेक किया इसका डाटा, ये U33 इसका नंबर है। ये 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर है। तो यहाँ पे वोल्टेज कम आ रही है। तो होगा क्या, जब इस पे 3.3 वोल्टेज आ जाएगी और हम स्विच प्रेस करेंगे, तो जब ये 1 सेकंड के लिए वोल्टेज इस मदरबोर्ड को जाएगी तो यहाँ से इसको एक किक वोल्टेज मिलेगी।
वो किक वोल्टेज फिर इस वाले जो रेगुलेटर को रेगुलर ऑन कर देगी, जिससे फिर सारी सप्लाई इस मदरबोर्ड को 5 वोल्ट और 3 वोल्ट और 1 वोल्ट इधर रेगुलेटर लगा है वहाँ से मिलती रहेगी। तो ये सिस्टम चलेगा। तो अभी जो है इसमें ये फॉल्ट निकला है कि ये वाला जो आईसी है ये ख़राब है। तो इसकी जगह मैं ये वाला रेगुलेटर लगाऊंगा। ये 3.3 वोल्ट पे इसको एडजस्ट करके, तो जो इस आईसी की आउटपुट है या मैं 3.3 वोल्ट दूंगा। तो वीडियो में मैं बने रहिए दोस्तों मेरे साथ। तो लगा के देखते हैं ये ऑन होता कि नहीं, तो बने रहिए। तो दोस्तों ये बक कन्वर्टर लगा दिया मैंने, ये रेगुलेटर है स्टेप डाउन। तो अब इसमें कैसे किया मैंने, ये जो ट्रांजिस्टर है इसके कलेक्टर से मैंने इसको इनपुट दी है 12 वोल्ट और यहाँ से एडजस्ट की है 3.3 वोल्ट। वो मैंने जो ये वाला आईसी है इसकी आउटपुट को दी है क्योंकि ये वाला आईसी ख़राब था। तो अब इससे होता क्या है कि ये देखो, पहले मैं मीटर से वोल्टेज चेक कराऊंगा आपको। अभी मैंने इसको कनेक्ट कर रखा है। तो जो ये इसका कलेक्टर है यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है, ठीक है। जो इसका बेस है, बेस पे और ये एमीटर है, इसका एमीटर पे ये वोल्टेज आ रही है लगभग 12 वोल्ट, ठीक है। ये देखिए ये यहाँ लगा रखा है, वो सेंटर पे इसके कोई वोल्टेज नहीं है। अब मैं क्या करूँगा, इसको ऑन करता हूँ। ये कनेक्शन मैंने कर दिए। तो ये नीचे से ऑन किया और ये देखिए यहाँ लाल लाइट आई और यहाँ पे 3.3 वोल्टेज आ गई, ठीक है। जो ये कलेक्टर है इसका ट्रांजिस्टर का, इस पे 12 वोल्ट आ गई, ये देखिए 10:30 के करीब। तो अब आगे से देखते हैं आगे क्या इसकी पोजीशन है। तो ये ऑन हो गया है, ठीक है। एक बार बजा के भी देख लेते हैं इसको डेमो मोड पे। ये डेमो मोड पे गए, कोई नहीं है भाई। वॉल्यूम भी काम कर रहा है। तो ये ओके हो गया। तो ये एक मेथड था, जैसे हम एलसीडी या एलईडी टीवी वगैरह रिपेयर करते हैं या जो क्लास डी एम्पलीफायर, जब ऐसे मदरबोर्ड होते हैं तो उनमें जो छोटे रेगुलेटर लगे होते हैं 12 से 5 वोल्ट, 5 वोल्ट से 3.3 वोल्ट और 2.5 वोल्ट भी होती है, 1.5 वोल्ट भी। तो वही चीज़ उसी मेथड से मैंने इसको चेक किया और ये इसका फॉल्ट निकल गया। तो ये बंद हो गया दबाने से, ठीक है। तो यहीं से इसको दबाएंगे तो ये चालू हो गया। ये तो इस तरह से ये टीवी इसकी काम कर रही है। ऐसे सेट रिपेयर हो जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को लाइक करें, मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। तो ये देखिए ये चल रहा है वॉल्यूम फुल और ये डेमो मोड। ये बंद भी हो गया। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें। अभी इसको फिट करके एक बार फाइनल चेक करते हैं। इसको ग्लू से फिक्स कर लिया यहाँ पे।
बढ़िया तरीके से। तो जहाँ पे सोल्डरिंग की है वहाँ भी मैंने हॉट ग्लू लगा दिया। और इस तरह से फिर से अब इसका बैक कवर लगाता है। तो इसमें सेल लगाए हैं, सेल से भी ये चल रहा है। अब इसमें अडॉप्टर नहीं लगाया, ये देखिए अडॉप्टर नहीं है, खाली सेल है, तो ये सेल से भी ऑन हो रहा है। तो ये बिल्कुल ओके हो गया। अब इसका कवर लगाते हैं।